एंड आज मेरे को स्पेशल करवाना है इसका मोटा टायर। अच्छा जी, अच्छा जी। भाई 2 रुपये में इतनी मिल गई यार, बहुत बड़ी बात है। करोल बाग में मिल सकते खाली, और कहीं नहीं मिल सकती। अरे यार बहुत बड़ी दिक्कत है, तुम्हें पता नहीं क्या होने वाला है, लेकिन बहुत अच्छी बात है यार। जितनी धीरे चलेगी उतना सेफ है, भी सेफ भी जर्नी यार। भाई साहब सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल विराट राइडर। भाई आज का व्लॉग बहुत बढ़िया होने वाला है। बोले बाबा इसकी लाइट आई थिंक मैं ब्लू करवाऊँ आज। एंड आज मेरे को स्पेशल करवाना है इसका मोटा टायर। इसका टायर बहुत पतला है यार, मेरे को ना डर लगता है थोड़ा स्लिप विप का। सो गाइस टायर इसका आज मोटा करवा देंगे और हैवी में लगवा देंगे। आज मेरे को उसको धुलवानी भी है, बहुत ज़्यादा गंदी हो रही है। देख रहे हो धूल मिट्टी, देख रहे हो बिल्कुल मेरे हाथों में लग गई है। कल किसी भाई ने मेरे को बोला था कि भाई कौन सा माइक यूज़ करते हो, तो भाई उसको मैं बता दूँ, मैं सोनी का ECM LV1 करता हूँ। देख लो भाई ये मेरे को 1890 का पड़ा है, समझ लो भाई 1900 का पड़ गया। 10 रुपये उसने कम करे है, बहुत आसान कर दिया उसने करके। राइड स्टार्ट करते भाई। गंदे वाला जाम है यार। आप पुनीत भाई कहाँ पे खड़े हैं यार? हैप्पी बर्थडे भाई। फैन फॉलोइंग। हेलो, ये मैं क्यों लाया हूँ भाई? पकड़ लोगे यार। वाओ भाई ग्रेट। अभी निकलेगी डोमिनार। ओहो ओ अच्छा जी, अच्छा जी। भाई बहुत बढ़िया। तो है गया ना पीछे भाई, भाई बहुत ज़्यादा पीछे रह गए ये लोग यार। बाकी तुम्हारा भाई है तो राइडर यार, जीत गया। ओहो चढ़ा दो भाई, चढ़ा दो भाई, चढ़ा दो भाई, चढ़ा रहा हूँ। ओहो हुआ? पागल हो गया क्या मॉन्स्टर? ओह 2000 years later. हेलो हेलो, बस बहुत बढ़िया। तुम सबका सपोर्ट है, बहुत बढ़िया। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। अब व्लॉगिंग चालू है भाई। तुम्हारा भाई बहुत मेहनत कर रहा है बीस्ट। टायर का फ़र्क थोड़ा सा देख रहे हो, ये बढ़िया है, या भाई इससे भी मोटा आ रहा है। अभी 2 मिनट और बस। तो बहुत भारी टायर है यार ये, बट भैया ने मेरे को कहा यार ये हटेगा यार। मेरे को नहीं पता कैसा लगेगा, गंदा लगेगा मेरे हिसाब से, बट कोई नहीं, इसको मैंने यहाँ से कटवा दूंगा थोड़े टाइम बाद। ये मैं ले जाऊँगा घर, इसके बाद फिर मैं इसको फिनिशिंग करवा दूंगा। 2 रुपये की, 2 रुपये की ले लो। अरे 2 रुपए की नहीं देते, 1 रुपए की देते हैं। अरे तुमने तो बात खराब। अरे 2 रुपए की देगी अंकल जी। अरे इतना टुकड़ा दे दो, एक टुकड़ा 2 रुपये में। ये तुम्हारी फोटो आ रही है इसके अंदर। देखो मैं कह रहा था। हाँ मैं वही कह रहा ना, छोटा होता है ये बड़े खाते थे। मुफ्त में नहीं खाने दो भाई। 2 रुपये में इतनी मिल गई यार, बहुत बड़ी बात है। करोल बाग में मिल सकती है खाली, और कहीं नहीं मिल सकती। 2 रुपये में अंकल ने नींबू भी डाल के दिया, और वो भी डाल रहा है तिल्ली टूथपिक। बस एक 2 रुपये दे। भाई वो 130 का था, और ये देखो भाई बढ़िया। देखो कौन सा लग रहा है गाइस, बढ़िया तो यही लग रहा है यार। ग्रिपल है
ना, क्लच नीचे। ये तो तुम मारो ना, ये लो ना, उतारो ना। तो हटाओ चाहिए। अरे यार बहुत बड़ी दिक्कत है, तुम्हें पता नहीं भी क्या होने वाला। गाड़ियाँ खेलो यहीं पे। हाँ भाई वो लड़ाई करते हैं ये लोग, एक तुम्हारा एक मेरा। अब अभी इसका काम होने वाला, उससे पहले इसका कांड करे थोड़ा सा। रुक जा रुक जा रुक जाओ भाई साहब। बस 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 बस, बहुत धुआं हो गया, गाड़ी वाली काम हो गया भाई। 2,000 years later. बीस्ट भाई तुम्हारे भाई ने सबको काम पे लगा दिया। वो बंदे को देखो वहाँ पे हरकतें कर रहा है, ये भाई यहाँ पे थक के बैठ गए और अभी हम काम करवा रहे हैं। कुल्हाड़ी वुल्हाड़ी ज़रा ले ले यार, थोड़ा सा हमारा भाई भी मैकेनिक लगेगा। बाकी बीच तुम्हारे भाई ने मोटा टायर लगवा दिया है। उसके बाद से ना भाई ये गाड़ी आई थिंक 100 ना पार करे, लेकिन बहुत अच्छी बात है यार, जितने धीरे चलेगी उतना सेफ है भी, सेफ भी जर्नी यार। सारे भाई देख रहे हैं, हैवी लग रही है यार ये बिल्कुल। भैया ने कहा एक राउंड लगा के देख कर आ। ओ भाई लग रही है चीज़ है भाई। भाई मैं ले रहा हूँ टायर सुदामा पे चलना, चाय पीने। भाई ने बहुत मेहनत करी है भाई, थैंक यू सो मच आपका यार, भला हो। भाई की तरफ से उठा। अब मेरे को ये बताओ, अब मेरे को ये बताओ ये उठाएगा कौन? हेलो उड़ाने हो भाई, कपड़े गंदे हो जाएंगे। मुझे को नहीं पता भाई। इसको पकड़ के बैठूंगा, इसके साथ चलाऊंगा। तो वो तुम पीछे बैठ जाओ मेरे, ये पकड़ के। क्या ये चलो भाई, आज तुम्हारे भाई का एक ड्रीम तो पूरा हुआ टायर का। बेटर लक नेक्स्ट टाइम, कम ऑन ब्रो। पूरी लीन कर दी भाई आशिकी। अब बीच मेरा फेवरेट रोड आने वाला है, सी दिस रोड बीस्ट। हाँ निकल गए आगे, 3 2 1 ओह भाई फुल पावर, बढ़िया बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई, कुछ हटके है सही में। ओके भाई की डोमिनार पे टायर रखवा दिया। अब चलेंगे हम लोग घर बीस्ट। भाई भाभी का घर आने वाला है, भाभी का घर आने वाला है, तो सोचिए टायर बेचने वाले हो तुम। हे बताओ कैसे कैसे दिन देखने पड़ रहे हैं भाई। ध्यान से ध्यान से ध्यान से ध्यान से।